हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप 10,000 का पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। जो कि ये बजट है 10,000 का, ये बहुत टाइट बजट होता है। इसमें आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते अपने पीसी से। मगर जो मैं आपको पीसी बताने जा रहा हूँ, आप इसमें बहुत सारे गेम खेल सकते हैं, जैसे कि GTA 5, फोर्टनाइट, CSGO। ये सब गेम आप अच्छे FPS पे खेल सकते हैं। लेकिन हाई एंड गेम जैसे कि PUBG PC आप इस पर नहीं खेल सकते। तो सबसे पहले जो हम प्रोसेसर यूज़ करने जा रहे हैं वो है कोर टू क्वाड Q6600। कोर टू क्वाड के अगले मॉडल के जो प्रोसेसर है आप वो भी ले सकते हैं, जैसे कि कोर टू क्वाड Q8400। और जो ग्राफिक कार्ड हम इसमें यूज़ करने जा रहे हैं वो है GTS 450। ये ग्राफिक कार्ड आप तकरीबन 5,000 तक का मिल जाएगा। 6600 विथ मिनिमम स्पेक्स, जैसे कि 4 GB रैम, 160 GB हार्ड ड्राइव, 300 वाट की पावर सप्लाई। ये सब आपको इसके साथ मिलेगी और आप इसको बाद में अपग्रेड भी करवा सकते हैं। लेकिन अभी के लिए हमारा बजट कम है, तो आप इसी पर चलाएं। आप सोच रहे होंगे कि प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड को मिला के हमारा बजट 11,000 हो जाएगा, मगर ऐसा नहीं है। जो ये प्रोसेसर है वो मेरा एक जानने वाला है, उसने 3,000 रुपये का लिया था कोर टू क्वाड Q6600। तो आपको 5,000 तक का बिल्कुल आराम से मिल सकता है। मगर आपको कोशिश करनी होगी, आपको अलग अलग दुकानों पे जाना होगा, ढूंढना होगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और मैं आगे भी ऐसी गेमिंग से रिलेटेड वीडियो लाते रहूँगा। अल्लाह हाफिज़।